Hey guys, welcome back to our channel. आज हम बात करेंगे जसमीत एंड नेहा से, who have been living in Saskatchewan for 10 years. We'll talk about jobs, we'll talk about cost of living, we'll talk about schooling, community. So let's get started. All right, thanks a lot, Jasmeet and Neha, for joining us. And guys, just to give you a background, these guys have been in Saskatchewan for 10 years, I think over 10 years, and they have seen all the ups and downs. I think they came as students, and now they are settled. And they also make videos on YouTube on Saskatchewan, life in Saskatchewan, what are the top jobs. So humne socha ki aaj hum summarize karenge. And then if you need, you know, to go into details, you can always go to their channel, and they have made details video on everything that we talk about today. So thanks a lot, Jasmeet. Neha, just, you know, tell us something about you, where you live, where you are from, how you came, and then we go, you know, into other things about the Saskatchewan. So first of all, thank you for having us. It's a good opportunity for us to tell you about our life here. Mm-hmm. So we belong to New Delhi. Achha. And we came here about, this is our 11th year. That's right. Wow. And it's been a long journey. it was a roller coaster ride. And whatever we are very thankful to God for that. We came as students, and then we opted Saskatchewan as our province. Okay. And then finally we got settled here. And now it's been like almost 11 years. Mm. We are here now. Because a lot of people are likely to come to Saskatchewan, and हमने सोचा कि आपसे एक बार ये जान लें कि कैसा प्रोविंस है, because बहुत सारे ना misconceptions होते हैं लोगों के कि जॉब ऐसी है ऐसी नहीं है, फिर उनको लगता है कि नहीं रजाइना बेटर है, Saskatoon बेटर है, बहुत सारे misconceptions होते हैं हर चीज़ को लेके, फिर उनको पता भी नहीं है, कभी आए भी नहीं. तो हमने सोचा कि चलो आपसे पूछते हैं. तो सबसे पहले ना सबसे इम्पोर्टेंट बारे में बात कर लेते हैं, विच इज जॉब्स. तो जॉब जैसे कोई भी अगर आ रहा है, यू नो स्किल्ड ही होते हैं ज्यादातर जो आ रहे होते हैं, थोड़ा बहुत तो इंडिया में काम करा ही होता है, तो हाउ डू यू प्लान, यू नो, टू सेटल इन Saskatchewan, कैसी जॉब्स हैं, कौन सी इन डिमांड है? तो जॉब्स का ऐसा है कि सबसे पहले जब आप एज ए न्यू इमिग्रेंट व्हेन यू कम हियर, जो इजी टू गेट जॉब्स हैं सबसे ज्यादा, वो तो जैसे आपको पता है सर्वाइवल जॉब्स कहते हैं उनको, रिटेल में कोई जॉब लग सकती है. तो अगर इफ यू आर समबडी हु वांट टू स्टार्ट अर्निंग फ्रॉम राइट अवे and you don't want to eat up your savings, तो बंदा कहता है कि कैसी भी जॉब मिले हमें यार सीधा तो किक स्टार्ट या करियर. सर्वाइवल जॉब्स आर वेरी इजी टू गेट. सो व्हेन वन आई टॉक अबाउट सर्वाइवल जॉब, जैसे कि रिटेल्स में या वॉलमार्ट है, सुपर स्टोर्स है, या इलेक्ट्रॉनिक स्टोर्स है, या फिर आपके ग्रॉसरी स्टोर और फ्रेस्को वगैरह भी आ गए अब तो, एंड देन आपके साथ ही साथ बेस्ट बाय वगैरह, सो ऑल द रिटेल्स एंड फूड आउटलेट्स जहाँ बहुत जल्दी जॉब लग जाती है. So, but for people like who are very experienced and they come as somebody who has some time and money they can spend to look out for a better job opportunity, mm-hmm. there are lots of job here in administration department. Okay. So be it you are an admin assistant, office managers, or legal assistants, or executive assistant, kehlo, any kind of administrative role, yahan pe bahut aasani se aur bahut jaldi mil jata hai. If you have good experience, ab inki na mindset change ho gaya hai yahan pe. Initially, when we first came here so many years ago, yahan pe administration ya office jobs, kehlo, white collar jobs, they were very not very welcoming to take any immigrants right away without zero experience. Okay. ये कहते थे कि अपनी होम कंट्री से चाहे आपको जितना मर्जी एक्सपीरियंस हो, वो विश्वास नहीं करते थे हम पे. अच्छा, बट अब ट्रेंड इतना ज्यादा चेंज हो गया है. हमारे कितने फ्रेंड्स हैं जिनको राइट अवे जॉब मिली है. इनफैक्ट आते सार दे वर नॉट इवन सिटिंग आइडल फॉर अ मंथ और टू, एंड दे वर इन अ वेरी रिप्यूटेड बिग कंपनी. सो इवन पीपल, मेनी पीपल वी नो, दे हैव कम हियर और थोड़े ही दिनों में उनकी बैंक्स में जॉब लग गई है. Oh, wow. उनकी अच्छी अच्छी ह्यूमन रिसोर्सेज में जॉब लगी है डिपार्टमेंट में. सो इन होल द फाइनेंस, एडमिनिस्ट्रेशन, बैंकिंग ये और इंश्योरेंस, ये चार सेक्टर ऐसे हैं जो कि यहाँ पे बहुत ज्यादा बूम है, मतलब बहुत ज्यादा, क्योंकि अगेन यहाँ पे Saskatoon इज अ फोर्थ लार्जेस्ट ग्रोइंग सिटी इन कैनेडा. सो इसीलिए जो हाउसेस बिल्ट हो रहे हैं हर जगह, जो कम्युनिटीज जो आर गेटिंग बिगर, और इसलिए हर जगह जो, जैसे आपको पता है, न्यू कम्युनिटी बनती है कोई, तो उसमें उनको बैंक्स भी चाहिए, उनको इंश्योरेंस ऑफिस भी चाहिए,
एंड देन कंस्ट्रक्शन कंपनीज तो है ही है, तो हर किसी को फाइन है ऐसा बंदा चाहिए जो उनके लिए अकाउंटिंग कर दे, बुक कीपिंग कर दे, और साथ ही साथ उनके ऑफिस में एडमिनिस्ट्रेशन कॉल्स ले ले और फ्रंट ऑफिस की काम कर दे. तो ये बहुत बूमिंग सेक्टर है. 80% आई वुड से इज इमिग्रेंट्स हु आर एक्चुअली हैविंग अ जॉब इन बैंकिंग, फाइनेंस, सेल्स, रिटेल. तो लाइक इट इज रियली सरप्राइजिंग, बट एट द सेम टाइम वी फील वेरी प्राउड दैट यू नो इट इज ग्रोइंग सो बिग. What's the wage that any immigrant who is coming to Saskatchewan? Because har ek jagah ki thodi different hoti hai, because Ontario is very expensive versus Saskatchewan. So what is the wage level that a new immigrant should expect? Minus the survival job jahan pe minimum wage hoga, but you know, like what is a good wage that you can expect as a new immigrant? So see, as you might know, minimum wage yahan pe 1145 hai jahan se survival job shuru hoti hai, and then when you move on to other jobs like administration and bookkeeping, finance, insurance, your wage gradually goes up. Mm-hmm. So the basic front end person, receptionist, office assistant, they earn about 15-17 bucks an hour. Yeah. And then if you move up to a level of a bookkeeper who manages the accounting for a firm, he can earn from 25-30 bucks an hour. And one important sector which we did not talk about was IT. Yeah. Are like not many IT jobs here. Basically because Ontario mein aapke aur BC mein jada big har companies ki IT companies ke jo head offices wahan hain, head offices wahan hone ke karan mostly jobs wahan hain. Lekin perception is changing here too. Like yahan pe bhi ek company hai jisko bahut bada government contract mila hai, they are hiring lots of people. Okay. Again Regina mein hai thoda sa IT sector jada. बट यहाँ सास्कातून में आईटी सेक्टर इज नॉट दैट मच, बट हाँ वेबसाइट डिजाइनर्स की डिमांड हर जगह होती है. तो तीन सेक्टर जो मोस्ट कॉमन है आईटी के, जो कि हर जहाँ वो आप कहीं भी चले जाओ, तो वो होता है वेबसाइट डिजाइनर, डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर, नेटवर्क इंजीनियर्स, क्योंकि इंटरनेट तो चाहिए, फील्ड टेक्नीशियन चाहिए, तो ये तो होते ही होते हैं. एंड यू वुड से कि रजाइना में अपॉर्चुनिटी ज्यादा है आईटी की वर्सेस सास्कातून. The white collars job, कह लो आप, या फिर government jobs और federal related jobs more is in Regina. क्योंकि Regina जैसे just like Ontario, Ottawa में अगर आप जाओ तो आप बहुत ज्यादा आपको, क्योंकि वहां पे वो पार्लियामेंट है और वो गवर्नमेंट जॉब ज्यादा है, गवर्नमेंट ऑफिस है. सेम थिंग हेयर है, Saskatchewan की जो लेजिस्लेटिव बिल्डिंग है वो Regina में है. तो उनके जो मोस्टली जो डिपार्टमेंट्स हैं, मेजर हेड ऑफिस वही है. बी इट एन इमिग्रेशन, फाइनेंस, हर मिनिस्ट्री का ऑफिस मेजर वही है. तो इसी वजह से Regina में जो गवर्नमेंट ऑफिस हैं और जो क्राउन कॉर्पोरेशन यहाँ की गवर्नमेंट कंपनीज हैं, सास्क एनर्जी, जो की यहाँ की सारी जो गवर्नमेंट कंपनीज हैं, उन सबके हेड ऑफिस वहाँ है. बट अगेन इट्स वेरी टफ क्वेश्चन, बिकॉज क्योंकि ग्रो Saskatoon ज्यादा कर रहे हैं, तो यहाँ पे भी जॉब्स हैं. अगर आप कंपेयर करें अगर saskjobs.com पे, तो जॉब्स ओवरऑल Saskatoon में ज्यादा हैं. अच्छा. लेकिन अगेन डिपेंडिंग ऑन योर प्रोफाइल, यू माइट फाइंड बेनिफिशियल टू गो इन Regina इफ यू आर एन अकाउंटेंट, बुककीपर और एन आईटी प्रोफेशनल. तो जॉब कैसे ढूंढो? यू सेड saskjobs.com, मतलब लाइक मेरे को तो ये पता कि मेरे लिए सबसे अच्छा इज LinkedIn. मेरे को ऐसा लगता है LinkedIn से अच्छा और कुछ नहीं है जॉब प्लेटफॉर्म, बट यू नो मे बी Saskatchewan इज डिफरेंट. सो लाइक हाउ डू यू फाइंड अ जॉब व्हेन यू कम टू Saskatchewan? Yeah, so Saskatchewan में basically आप jobs यहाँ पे locally बहुत promote होती हैं. So they always want to promote locally first. तो the most popular job site is saskjobs.ca and kijiji.ca पे बहुत होती हैं. In fact, जो छोटे local businesses हैं, they want to first promote free of cost on Kijiji. But number one go-to site for employer here in Saskatchewan is saskjobs.ca. Okay. तो उसी पे किसी ने कोई भी कंपनी हो, कुछ हायर करना है किसी ने भी, तो उन्होंने सीधा सैस्क जॉब पे डालना ही डालना. और उनका बेसिकली यहाँ पे डाउनटाउन में ऑफिस है सैस्क जॉब्स का, जो कि गवर्नमेंट ओन्ड है. एंड वहां पे जाके आप अपना जॉब सर्च कर सकते हैं, अपने रेज्यूमेस प्रिंट कर सकते हैं, क्योंकि न्यू इमिग्रेंट्स के पास प्रिंटर्स घर पे नहीं है. तो वो लोग वहाँ पे सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, लाइक यू कैन एक्सेस इंटरनेट, यू कैन एक्सेस योर प्रिंट आउट्स टू योर रेज्यूमेस. तो वो काफी सर्विसेज यहाँ प्रोवाइड करते हैं. डाउनटाउन दे हैव एन ऑफिस देयर.
तो बट यहाँ पे कॉस्ट ऑफ लिविंग इज कंपैरेटिवली वेरी वेरी अफोर्डेबल एंड लेस एज व्हेन वी कंपेयर इट टू ओंटारियो एंड अदर प्रोविंसेस. बिकॉज यहाँ पे अगर हम बात करें रेंट की, टू स्टार्ट विद द रेंट, लाइक टू बेडरूम और थ्री बेडरूम अपार्टमेंट, द रेंट इज ऑन अ वेरी इकोनॉमिकल साइड. लाइक यू कैन गेट अ स्टैंडर्ड टू बेडरूम वन बाथरूम इजिली, आप कह लो कॉन्डो या फिर अपार्टमेंट, यू कैन इजिली रेंट फॉर अबाउट 1,000 to 1,200 के बीच में आराम से इन द मेन हार्ट डाउन टाउन ऑफ द सिटी. ओके. एंड सेम थिंग अगर आपको हायर एंड पे अपना इंडिविजुअल स्टैंड अलोन हाउस के बारे में बात करो आप, या फिर आप बंगलो स्टाइल हाउस के बारे में बात करो, यू कैन गेट इट बिटवीन $1,300 to $1,600 इजिली. So it is very economical rent wise. Same thing for townhouses as well. Real estate के बारे में अगर आप बात करो, यहाँ पे real estate is quite affordable. But यहाँ की housing जो market है ना वो बहुत अलग है आपकी Ontario से. Reason being यहाँ पे buyers market है. तो मतलब अगर seller ने घर एक list करा है $400,000 का, तो मैं उसको negotiate करके 350 का भी खरीद सकता हूँ. जबकि मेरे को पता है Ontario में ये हाल है कि अगर आप buyer, अगर seller ने लगाया है 4 lakh ka 5 lakh ka, तो उसको ज्यादा मिलता है उससे. सो टाउन हाउसेज अगर आप स्टार्ट करें, फ्रॉम लाइक टाउन हाउसेज स्टार्ट एट 250, 2 lakh, 2.5 lakh से टाउन हाउस स्टार्ट हो जाता है. एंड गुड टाउन हाउस लाइक 3 bedroom बाई लेवल टाउन हाउस विद सिंगल गैराज, यू गेट इट फॉर लाइक 250-270 की रेंज में. एंड देन बंगलो स्टाइल अगर आपको चाहिए विद बिग लार्ज बैकयार्ड और बिगर लॉट टू हीटेड गैराज डबल एंड गुड साइज गैराज, आई मीन गैराज में आप गाड़ियों के साथ साथ फ्रिज और फ्रीजर सब कुछ रख लो, तो वो 5 lakh तक का आ जाएगा, 500,000 का. तो इसीलिए इट इज मोर अफोर्डेबल. एंड देन गाड़ी की इंश्योरेंसेज यहाँ पे चीप है. यहाँ पे आपकी क्योंकि गवर्नमेंट रेगुलेट करती है, वो Saskatchewan गवर्नमेंट इंश्योरेंस SGI जो गवर्नमेंट बॉडी है, तो यहाँ पे जो इंश्योरेंस है एट द मैक्स $110-$108 गाड़ी की इंश्योरेंस पड़ती है. एंड यू एवरी ईयर when you remain like accident free, you get premium 2% discount every year. Oh, very nice. You know, the thing is that kind log na ye cheez miss karte hain ki salaries, unko aisa lagta hai ki nahi yaar Ontario jate hain salary zyada hogi wahan pe, opportunities zyada hongi job ki, but ek cheez jo miss karte hain na, overall it's the money you keep end of the day. That's right. And agar tum thoda kam bhi kama rahe ho to I think agar kharche kam ho rahe hain, which you are saying like it's crazy, 500,000 mein if you get such a big house and 250 mein jo humne kharida 630 mein kitchener mein, you know it's crazy. And kai baar mere ko lagta hai ye sab conversations karke ki hum reh kyun rahe hain yahan pe, so you know that's a separate conversation altogether. Yeah, you know, I think the important thing that we get is that you should look at cost as well as your salaries. And you should decide where to live based on how much you can save and not how much you can earn. We also touched upon weather. So weather ka kya scene hai? Matlab, ek to na, main aapko apna point of view bataun, like newcomer point of view. इतना शोर मचाया होता है एंड आई एम श्योर लोग बहुत सारे ना नीचे हमारे कॉमेंट्स में लिखेंगे कि नहीं नहीं आप गलत कह रहे हो, बट इतना सारा शोर मचाया होता है कि यार इतना ठंडा देश है, ये है वो है. To be honest, दो दिन ऐसा हुआ है कि डबल डिजिट नेगेटिव में गया Ontario का टेम्परेचर, एंड इतनी कोई ठंड नहीं थी कि हम बाहर नहीं जा सकते, कल नहीं जा सकते थे, कल थोड़ा ज्यादा ठंडा था, बट अदरवाइज वी हैव बीन यू नो गोइंग आउट फॉर वॉक, यू नो थोड़ा बहुत बाहर जाओ. यस आई अंडरस्टैंड अगर गाड़ी नहीं है तो थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है, बट थोड़ी सी मेरे को तो हाइप भी लगी सर्दी, और हमने 6 महीने बहुत इंजॉय भी कराया जब समर थी. तो हाउ अबाउट Saskatchewan, लाइक हाउ इज इट? आई नो इट्स बैड, यू नो देखते हैं हम. समर का और अच्छे वेदर का, विच इज फ्रॉम मे लॉन्ग वीकेंड टू सेप्टेम्बर लॉन्ग वीकेंड, उसके बाद अक्टूबर नवम्बर से ठंडा थोड़ा माहौल होना शुरू हो जाता है, बट इतना ठंड नहीं, इतनी ठंड नहीं बढ़ती अब जितनी पहले पड़ती थी, लेकिन क्योंकि अब -30, -40 टेम्परेचर के जो होते हैं वो मैक्सिमम 2 weeks ही होते हैं. बाकी फोबिया ज्यादा है बिकॉज Saskatchewan का नाम लोग सुन के कहते हैं वी आर लिविंग इन एन अंटार्कटिका एंड वी आर सम काइंड ऑफ पोलर बियर आर लिविंग. ऐसा कुछ नहीं है ऑनेस्टली, यू गेट यूज्ड टू इट. इंटरनल तो हर जगह देर आर हीटिंग एंड देर इज ऑल दैट प्रोविजन कम्यूटिंग में, ट्रांसपोर्टेशन में. बस थोड़ी सी ठंड ये होती है कि वेन यू हैव टू वॉक और यू हैव टू कम्यूट थ्रू, लाइक यू हैव टू वॉक एग्जैक्टली इन दिस वेदर, बट वो भी आदत हो जाती है इफ यू हैव प्रॉपर लेयर्स एंड यू नो
what you are expecting as per the weather each day. But benefit winter हमारा मैं कहता हूँ Saskatchewan का क्यों better है क्योंकि यहाँ पे ना temperature constant रहता है between -10 to -20 throughout. तो जो बार बार fluctuations होती हैं जिससे कि snow पिघलती है और फिर फ्रीज हो जाती है तो जो स्लिपरी कंडीशंस पैदा होती हैं रोड्स पे वो यहाँ नहीं होती ताकि आपको अब यहाँ पे ड्राइविंग के लिए आपको विंटर टायर्स आर नॉट मैंडेटरी और हमें मतलब अब ऐसा है कि अब हम देखते हैं हम लोग के लिए था कि कैसे बच्चे स्कूल जाएंगे पर जब हमारे जो बच्ची बताती है कि वो जो मर्जी टेम्परेचर हो दे गो आउट टू प्ले इन द रिसेस व्हिच इज सो स्ट्रेंज मतलब हाँ अगर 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 वॉर नहीं की माइनस 15 से ऊपर होता है टेम्परेचर या 20 से ऊपर होता है तब वो लोग नहीं भेजते बाहर -10-12 में बच्चों को बाहर खेलने के लिए भेजते हैं वो तो हम लोग अब बच्ची हमारी कहती है छुट्टियों में भी वो कहती है चलो वॉक पे चले जाओ तो हम लोग को ठंड लगती है लेकिन उसको बच्चों को नहीं लगती ठंड में तो वेदर इज नॉट बैड मैं नहीं कहूंगा कि वेदर इतना थोड़ा हाइप जरूर है कई लोगों को लगता है लेकिन हमें शायद आदत पड़ गई है अब ये लगा लो सारे लोग रह रहे हैं तो मतलब गलत तो नहीं हो सकता रह ही रहे हैं राइट सो किसी ने उनको रोक के थोड़े बैठा है कि नहीं आप लोग यही रहना है सो यू नो इफ पीपल आर स्टेइंग यू नो देयर तो स्कूल बहुत अच्छे हैं बहुत ज्यादा पिछले 3-4 साल में स्कूल क्योंकि अगेन स्कूल कम्युनिटीज बढ़नी शुरू हुई हैं तो देर वर अबाउट 7 or 10 न्यू स्कूल्स बिल्ट अप इन लास्ट 2 or 3 years सो एवरी कम्युनिटी में स्कूल्स यहाँ है हमारे घर के आसपास ही यहाँ 3 स्कूल हैं न्यू कमर्स के लिए फॉर एन इमिग्रेंट पॉइंट ऑफ व्यू हूएवर मूव्स इन यू हैव टू कॉन्टैक्ट द न्यू कमर सेंटर वहां पे आपको अपॉइंटमेंट मिलती है आप वहां जाओ वो आपके बच्चे का पूरा मतलब असेस करते हैं इंग्लिश वगैरह एंड देन दे गिव यू फॉर्म्स एंड दे हेल्प यू विद एवरीथिंग या इसके ऊपर वीडियो भी बनाई हुई है पूरी इन डिटेल व्हिच पीपल कैन गो एंड वॉच एंड टेक द बेनिफिट आउट ऑफ इट या तो स्कूल्स आर वेरी गुड लाइक देयर आर लॉट्स ऑफ गुड स्कूल्स विद न्यू इंफ्रास्ट्रक्चर बिकॉज़ न्यूली बिल्ट स्कूल्स हैं तो उनके अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर काफी अच्छा है राइट राइट एंड डे केयर्स का कहते हैं बिकॉज़ बहुत सारे लोग जो आते हैं यू नो दे वुड want to work, you know, both of them would want to work, both parents and बच्चों को daycare में भेजना होता है चलो but हाँ daycare की cost on फिर तो यहाँ पे जो full time spot for an infant is about $800 to $1,000 depending if it's a government license daycare या फिर private daycare है तो थोड़ा cost कम होता है but एक thing यहाँ पे ये है कि अगर आप फिर भी daycare में जाते हैं तो you get a subsidized rate depending on your family income there are some programs here by Saskatchewan government कि आप डे केयर वालों से पूछते हैं लाइसेंस डे केयर है उनको आप बोलते हैं कि वी वांट टू अप्लाई फॉर अ सब्सिडी तो वो उसका एक फॉर्म आपसे भरवा लेते हैं right. तो उसके हिसाब से गवर्नमेंट तय करती है कि आपसे हम 600-700 ही चार्ज कर लेंगे अगर चार्ज $200 का डिस्काउंट पर मंथ दे देंगे जब हम इंडिया से आते हैं तो ऑब्वियसली यू नो इट्स गुड टू हैव अ मल्टीकल्चरल एनवायरनमेंट व्हिच इज नाइस बट कम्युनिटी वाइज जैसे हम लोगों को गुरुद्वारा चाहिए या यू नो और जो आते हैं यू नो दे नीड अ सेंस ऑफ कम्युनिटी दिवाली सेलिब्रेट करनी है कुछ करनी है तो हाउ अबाउट कम्युनिटी इन Saskatoon सो टॉकिंग अबाउट न्यू इमिग्रेंट्स आर आई मीन आर ओन साउथ एशियन कम्युनिटीज की जो है काफी ग्रो कर रही है आगे से टू स्टार्ट विद देयर वर लेस देन 1000 पीपल इन फ्रॉम इंडिया एट दैट टाइम बट नाउ अब तो ग्रो कर गया है काफी अब हमारे पास यहाँ पे 2 Sikh temples हैं देयर आर 2 or 3 हिंदू टेंपल्स टू देयर आर 2 or 3 हिंदू टेंपल्स देन देयर इज ऑफ कोर्स लॉट ऑफ प्रोग्राम्स हैपेंस कोविड के टाइम पे तो नहीं बट ऑफ कोर्स वैसे डेली बेसिस पे वी कीप कमिंग टू नो फिर बॉलीवुड के शोज होते हैं कभी कभार देयर इज अ डेडिकेटेड कम्युनिटी दैट एक्चुअली ब्रिंग्स बॉलीवुड मूवीज हियर पंजाबी कल्चरल एसोसिएशन है वो यहाँ की कुछ ना कुछ अपना करते रहते हैं कल्चरल प्रोग्राम एवरी ईयर ईयरली करते हैं यहाँ पे वो नगर कीर्तन होता है साल में एक बार अच्छा तो वो सब कुछ होता है सारा कुछ है बड़ी सिटी वाला दिवाली सेलिब्रेशन होती है लोहड़ी सेलिब्रेशन होती है Very सब nice. कुछ होता है यहाँ पे सब कुछ रेस्टोरेंट्स बहुत हो गए हैं अच्छा। जहाँ हमारे तो एक या दो होते थे अब तो इतने सारे रेस्टोरेंट्स हो गए हैं लाइक देयर आर अबाउट 10 or 12 हमारी कम्युनिटी के बाहर के लोग भी मतलब जिनके साथ हम काम करते हैं या आसपास हमारे जो रहते हैं लोग बहुत हेल्पिंग है Okay. तो अच्छे बुरे लोग आपको पता है नवजोत हर जगह होते हैं लेकिन हमारा जो वास्ता है ना अच्छे लोगों से बहुत बड़ा है बहुत लोग हेल्पिंग है बीट अ प्लेस ऑफ वर्क बीट अ नेबरहुड बीट वेयर आर चाइल्ड गोज टू स्कूल शी इज द ओनली वन फ्रॉम आर कम्युनिटी इन द स्कूल बाकी सारे लोग मतलब लेकिन वी हैव नेवर फेल्ट लाइक लेफ्ट आउट या सो वी रियली लाइक इट Just for the audience who are watching this video,
these guys have made so many videos on so many topics that we touched today. So unke channel pe jao, main description mein channel ka link dalunga, and do subscribe to that channel if you are thinking of, even if you are coming on Express Entry. Mereko kahi baar lagta hai ki we miss out on, you know, like even thinking about Saskatchewan, Alberta, and all these, you know, beyond British Columbia and Ontario. And inke channel pe aapko sari information milegi. So thanks a lot, Jasmeet, Neha. This was amazing. And I'm sure that, you know, through your channel and from this video, a lot of people's perspective will change about what Saskatchewan is and, you know, how they can build their life there. So thanks a lot for that. So guys, I hope you like this video. For more such videos, do subscribe to our channel as well. Milte hain agli video mein. Tab tak ke liye, bye-bye. Bye-bye.